मेरे प्यारे अनिल जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। अनिल जी, जिंदगी जीना है तो सिर्फ तुम्हारे साथ। कि अनिल जी, जिंदगी जीना है तो सिर्फ तुम्हारे साथ, किसी और का साथ नहीं चाहिए। इस तरह प्यार करना मुझसे, कि इस तरह प्यार करना मुझसे, तेरे होठों पर सिर्फ मेरा नाम चाहिए। आई लव यू अनिल जी।